हेलो एवरीवन, पाकिस्तान के सबसे बड़े एमसीक्यूज पीडीएफ बुक और पास्ट पेपर के चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आप कोई भी टाइपिंग टेस्ट जैसे एलडीसी, डीईओ या कोई भी टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं तो उसके लिए इंतहाई इम्पोर्टेंट ये वीडियो है। अगर ये पूरी वीडियो देखें यकीनन आपको फ़ायदा होगा। और आप अगर कोई भी इसके अलावा आपका क्वेश्चन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइएगा, मैं इंशाल्लाह आपको उसका जवाब भी दे दूंगा इंशाल्लाह। इसमें इंशाल्लाह अगर आप पूरी वीडियो देखेंगे यकीनन मुझे उम्मीद है आपके लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। टाइपिंग को नाकाम बनाने वाली चीज़ें कौन सी हैं ये इसमें हम डिस्कस करेंगे। टाइपिंग टेस्ट कितने टाइम का होता है, बहुत से लोग पूछते हैं, टाइम का नहीं पता होता। और बहुत से लोग जो होते हैं उनकी इतनी अच्छी स्पीड होती है लेकिन पेपर में जाके वो फेल हो जाते हैं। ये सारी हम चीज़ें डिस्कस करेंगे। टेस्ट कैसा होता है, टाइपिंग टेस्ट जो पहली दफ़ा दे रहे हैं उनके बारे लिए भी ये अहम है। और टाइपिंग टेस्ट के दौरान किन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें, बैठना कैसे होता है, कैसे कपड़े पहनने होते हैं और टाइपिंग कैसे करें जिससे आप हर सूरत में कामयाब हो जाएंगे। ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपने ये स्पीड आपकी कम है तो उसके लिए अगर आपने वीडियो देखनी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहाँ से जाके उसको भी देख सकते हैं। कपड़े कैसे होने चाहिए दोस्तों, आप कोशिश करें ऐसे कपड़े पहने जिससे आपके बाजू या आप तंग ना हो रहे हैं, लूज़ किस्म के यानी कि हल्के ऐसे कपड़े पहने जो आपको तंग ना करें। बाद लोग सर्दियों में जर्सी वगैरह पहनते हैं तो उससे वो उनकी बाजू भारी हो जाते हैं, कोशिश करें वो ना पहने। हाफ बाजू वाली स्वेटर वगैरह पहन लें जिससे आप के बाजू तंग ना हो। बैठना दोस्तों इस तरह स्ट्रेट है, आपने इस तरह आगे पीछे नहीं बैठना, इस तरह आप बहुत जल्द थक जाएंगे। इस तरह आप पूरी साथ के चेयर के लग के बैठेंगे तो वो आपको सपोर्ट करेगी और इसके लिए वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो। टाइपिंग को नाकाम बनाने वाली चीज़ें कौन सी हैं, या दोस्तों आपने अपना सांस के ऊपर काबू डालना है। ये मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ये पूरी प्रैक्टिकल है, ये कोई मैं सिर्फ पढ़ी लिखी पढ़ी उधर उधर से बातें नहीं कर रहा, ये मैंने पूरा खुद इसका प्रैक्टिकल किया फिर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। वहाँ पे अक्सर लोगों का सांस फूल जाता है और ये ह्यूमन एरर है, ये किसी की बस की बात नहीं होती। आपने सांस के ऊपर काबू पाना अगर नहीं हो रहा तो आपने कोशिश करना है कि लंबे लंबे चेयर के ऊपर बैठ के या बैठने से पहले लंबे लंबे सांस लेने हैं ताकि आपके दिल की धड़कन जो है कंट्रोल में आ जाए। और जो ही आपके दिल की धड़कन कंट्रोल में आएगी तो आपने चेयर के ऊपर बैठ के रिलैक्स होना है। ये नहीं बैठते सारा शुरू कर देना, रिलैक्स होना है, अपने आप को ईजी फील करना है। और सांस कोशिश कर लें पहला जो मिनट है उसमें रोक लें, यानी कि 30 सेकंड के बाद ये थोड़ा सा बड़े बड़े गैप में सांस लें ताकि वो आपका जो अगर पहले मिनट में आपने अच्छा टाइप कर लिया तो वो आपका इत्मीनान बहाल करेगा। एक और सबसे बड़ी चीज़ है जो हम टाइपिंग के दौरान देख रहे होते हैं कि यार पता नहीं मेरी स्पीड कितनी है, कितना टाइम रहेगा, ये चीज़ें आपने नहीं देखनी। जो भी होगा वो आपके सामने एंड पे शो हो जाएगा। अगर नहीं भी एंड पे शो होता है नो इशू, आपको क्या जान के करना है, आपको बस अच्छी स्पीड निकालनी है और आपको बस टाइपिंग करते रहना, इधर उधर नहीं देखना, ना ही स्पीड की तरफ देखना है ना ही टाइम की तरफ देखना है। इस तरह आपकी स्पीड बहुत अच्छी निकल आएगी। अगर आप ये देखेंगे तो वो आप पीछे रह जाएंगे। टाइपिंग को नाकाम बनाने वाली एक और चीज़ है कि हम अक्सर गलतियाँ बनाते हैं। ये मैंने बात की थी जो टाइपिंग का टेस्ट लेते हैं टाइपिंग और जो ये टेस्टिंग सर्विस वाले होते हैं उनसे बाकायदा बात की थी तो उन्होंने कहा था कि जो एक गलती करते हैं उससे कम से कम 5 नंबर आपके कट जाते हैं। अगर नहीं भी नंबर करते तो वो आपकी करो जो नेट स्पीड एंड पे निकलती है, जस्टिस स्पीड जिसको कहा जाता है, वो आपकी बहुत कम निकल आती है जिससे आप को फेल होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसलिए ये टाइपिंग की मिस्टेक किस तरह नहीं होगी, आपने टाइपिंग स्पीड जब बनानी है तब ये करना। और उसको मैं आपको डिटेल के साथ जो वीडियो है टाइपिंग स्पीड किस तरह बनानी उसमें डिस्कस किया है ताकि वो आपके लिए इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा वो फ़ायदेमंद हो सकती है। टाइपिंग टेस्ट इस तरह इसी तरह का एक पैराग्राफ होता है और आपके सामने वो चल रहा होता है, टाइम स्पीड वगैरह भी तकरीबन जारी होती है। इसी तरह की उसके अंदर हर तरह की कैप्सुला बड़े यानी कि वर्ड छोटे कॉलन ये सारी चीज़ें उसके अंदर शामिल होती हैं और इसी तरह का तकरीबन समझो इसी तरह के पैराग्राफ होता है।
और उसमें कुछ लफ्ज़ मुश्किल भी होते हैं, ताकि स्पीड को मुतासर करने के लिए वो डाले होते हैं। अगर आपकी प्रैक्टिस की होगी तो वो आपको परेशान नहीं करेगी। टाइपिंग कैसे करें जिससे आप हर सूरत में कामयाब हो? जो मैंने आपको टिप्स बताए इनको आपने बार बार रिपीट करना है, बार बार इनके ऊपर अमल करना है, इंशाल्लाह आप कभी भी फेल नहीं होंगे। हदायत दोस्तों हैं कि बाद लोग डरते हैं, यार पता नहीं क्या होगा। आपने डरना नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होंगे, फेल हो जाएंगे। तो वो तो आप पहले भी फेल ही हैं, तो क्या इशू है, नो इशू। ये जब हम हार का डर निकाल देंगे तो यकीनन हम कामयाब हो जाएंगे। क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा फेल हो जाएंगे और तो कुछ नहीं होगा ना। बस ये आपने सोच के जाना है तो आप यकीनन पास हो जाएंगे। किसी की तरफ नहीं देखना। अक्सर लोग वहाँ पे जाके इतने कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार इसकी तो स्पीड 80 की आ रही है और मेरी तो 10 भी नहीं है। नहीं, ये झूठ है। वो बस अक्सर लोग बातें ही होती हैं उधर। बेशक वो स्पीड निकाल भी रहा है, हो सकता है आपके टेस्ट में मार्क्स ज़्यादा नहीं भी हैं तो हो सकता है आप उससे भी अच्छी निकाल लें अगर आपके पास कॉन्फिडेंस है। तो आपने किसी की तरफ नहीं देखना। अगर नहीं भी निकाल सकते तो आपने किसी की तरफ नहीं देखना, आपने अपनी स्पीड के ऊपर फोकस करना है। अगर आप किसी की तरफ देखेंगे, एक तो आप थक जल्दी जाएंगे और आपका अतमाद भी ख़त्म हो जाएगा। और ये जो आप पहले हो सकता है 30 की स्पीड या 40 की निकाल लें, वो आप 40 भी निकाल नहीं सकेंगे। तो आपने किसी की तरफ नहीं देखना। टेस्ट टाइम दोस्तों, बाज़ टेस्टिंग सर्विस में 2 मिनट का होता है, फिर चेंज भी होता है 1 मिनट, 2, 4, 5, 7, 10, 15, ये डिपेंड उनके ऊपर करता है। तो वो इशू नहीं है। इशू ये है कि आपको इसकी स्पीड बना होनी चाहिए बस। और कोई भी क्वेश्चन है आपका दोस्तों तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो यकीनन पसंद आई होगी। और इसके अलावा अगर आपको सजेशन देना चाहते हैं तो वो प्लीज़ नीचे कमेंट्स में दीजिएगा। मैं आपका बहुत मशकूर हूँगा। थैंक्स सो मच। अल्लाह हाफिज़।